दुनिया की 3 सबसे छोटी छोटी चीजें देखने के लिए तैयार हो जाओ, पार्ट 3। और लास्ट वाली तो इतनी ज्यादा छोटी है, इतनी छोटी है, इतनी छोटी है, किसी ने सोची ना होगी। पहले वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो, नहीं तो आपको ये मकड़ी काट लेगी। नंबर 1, यह है दुनिया का सबसे छोटा जूता, जिसे आप अपने पैरों में नहीं पहन सकते लेकिन अपने हाथ की उंगलियों में पहन सकते हो। चलो इसके लिए तो एक लाइक कर दो। नंबर 2, यह है दुनिया की सबसे छोटी साइकिल, जिसे एक आदमी आसानी से चला सकता है। क्या बात है, इसके लिए तो एक सब्सक्राइब कर दो। नंबर 3, यह है दुनिया का सबसे छोटे से भी छोटा आईफोन, जो कि दिखने में कितना प्यारा और क्यूट दिखाई दे रहा है। चलो इसके लिए तो लाइक सब्सक्राइब दोनों कर दो।